किसी को नॉर्मल खांसी आती है या फिर किसी को ऐसी खांसी होती है कि सिरप पी लिया, कोई दवाई खा ली, ठीक हो गए। एक खांसी होती है जिसे शायद काली खांसी कहा जाता है, जिसमें पसलियां टूट जाती हैं। तो एक तो ये दिक्कत परेशानी होती क्यों है और इसके लिए क्या कुछ नुस्खे हो सकते हैं? हमारी जो बॉडी है उसके लिए जब जैसे हमारे पेट में कोई प्रॉब्लम हो तो हमारा पेट उल्टी या दस्त के जरिए अपनी गंदगी को बाहर करता है जी। हमारी आँख में प्रॉब्लम हो तो वो आंसू के ज़रिए, और हमारे फेफड़े में यानी लंग्स में प्रॉब्लम हो तो वो खांसी के ज़रिए अपनी तकलीफ़ दूर करने की कोशिश करता है। तो खांसी वाकई कई प्रकार की होती हैं, लेकिन उनको अगर आसान भाषा में कहा जाए तो एक तो खुश्क होती है जिसमें खांसी तो होती है लेकिन बलगम नहीं होता, और एक तर होती है जिसमें खांसी के साथ कफ भी निकलता है। तो ये दो किस्म की खांसियां हैं, और जब ये रोग ज़्यादा हो जाता है तो उसे काली खांसी कहने लगते हैं, क्योंकि वो फिर रुकती ही नहीं है। बहरहाल देखिए, इन्फेक्शन, फेफड़े का इन्फेक्शन, फेफड़े की वो गंदगी जो बहुत ज़्यादा जम गई हो और खांसी के रास्ते भी बाहर ना आ रही हो, तो कुछ ऐसी दवाएं देकर जो उस रतूबत को, उस कफ को पिघला देती है, तो फिर हम खांसते हैं तो बहुत आसानी से वो कफ निकल जाता है। अगर इन्फेक्शन हो तो इन्फेक्शन की दवाएं भी साथ में लेना पड़ता है। और ऐसी दवाएं जो गर्म होती हैं, और ऐसी दवाएं हमारी खांसी को बहुत फ़ायदा करती है, जिससे मैं अक्सर कहता हूँ कि खांसी में हमारे किचन में एक चीज़ होती है जिसे पीपले कहते हैं। ये खांसी बलगम के लिए बड़ा अच्छी फौरी तौर पर दवा है। जैसे एलोपैथ होता है, ऐसे ही एक चुटकी पीपला या पीपला मूल, पीपलों को पीपला मूल भी कहा जाता है, एक चुटकी लेकर और शहद में मिलाकर सुबह और शाम खा लिया करें, तो आम लोगों के लिए ये अच्छी दवा हो सकती है। जी।